उसमें जहाँ से लाइट जहाँ से रही वहाँ से लाइट रही, पानी वानी बढ़िया हल्दी सबक पापा आज भैंस कहाँ बनी है? तुमसे फाट नहीं के हैं? तुमसे फाट तो किले से तू खड़ी गई तोहरी जाके गई चोखलाई चोखलावा करत हैं भोले भंडारी गायत्री हर मजा ले से भोले भंडारी का उठा चोखला होते हैं। भोले भंडारी के हमने खड़े खड़े तो नहा दिया गजब यार, खड़े खड़े तो कहा कि चाहे धीरे धीरे चले पे कुछ तो जाबे करे बढ़बे करे। एक जगह हम हिसाब से 2 बकेट करना तो 3 बकेट नहीं ठीक है ना? काहे से एकर बहुत माटी कम लेत है।